ये बारिश के मौसम में कोसी नदी की मनमानी है। जिस रास्ते चाहे चल पड़ती है और जहां चाहे डुबोती हुई, कटान करती हुई, बर्बादी और तबाही मचाती हुई आगे बढ़ जाती है। तस्वीर खगड़िया के बेलदौर प्रखंड की है, जहां प्राथमिक विद्यालय का 2 मंजिला भवन धीरे धीरे पानी में समाता जा रहा है। गांव वालों के मुताबिक अब तक 40 कच्चे पक्के घर